إن نلت يا طيبة يا طيبة يوما إلى أرض الحرم اشتقنا بلغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين ومحبيه المخلصين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بزرگان محترم، معزز حاضرین، اور محترم سامعین و ناظرین، ہماری یہ محفل بہت معطر اور مقدس محفل ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کا ذکر اور اس کا بیان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور مبارک کو بنایا اور اس سے پھر ساری کائنات کو پیدا کیا، اور ساری کائنات کے لیے آپ کو، سارے عالموں کے لیے آپ کو رحمت بنایا اور ارشاد فرمایا: وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. یہ سارے عالموں کے لیے، آسمان کے ہوں کہ زمین کے ہوں، فضاؤں کے ہوں، جہاں کہیں بھی کوئی بھی عالم ہے، آپ تمام عالموں کے لیے رحمت ہیں. اور اسی لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضور ارشاد فرماتے ہیں: ارسلتو الی الخلق کافۃ، تمام مخلوق کے لیے میں رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساری مخلوق کی طرف بھیجے گئے ہیں، اور اسی لیے ساری کائنات، ساری مخلوق آپ کی امت ہے. تمام پیغمبر بھی آپ کی امت ہیں. تمام پیغمبروں کے پاس بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام اور اللہ کی طرف سے شریعت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اور ذریعے سے ہی ان تک پہنچی ہے. تمام پیغمبروں سے آپ جانتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا عہد لیا گیا تھا، اور حضور کی تعظیم و توقیر کے لیے حکم دیا گیا تھا. تو آپ سارے عالموں کے لیے مرسل ہیں. تو اب آپ اندازہ کیجئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے معجزات ہوں گے. آسمانی دنیا میں بھی آپ ہیں، زمینی دنیا میں بھی ہیں. تو ہر عالم میں جب آپ موجود ہیں تو ہر عالم میں آپ کے معجزات ہیں. اب اس کا کون اندازہ کر سکے؟ جب آپ اس دنیا میں تشریف لائے تو اس دنیا کے معجزات ہیں. جہاں کہیں بھی رہے آپ، آپ کی نبوت کے لیے معجزہ ظاہر کیے گئے. معجزہ نبوت کی دلیل ہوتا ہے. تو ہر عالم میں آپ کے معجزات ہیں. اس دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے معجزات کو لوگوں نے ہمت کی شمار کرنے اور گننے کی. کسی نے تو 1000 معجزات جمع کیے، کسی نے اس سے زیادہ جمع کیے، اور کسی نے تو 3000 معجزات جمع کیے. اور جو کچھ بھی ہمت کرتے رہے، جب بھی ہمت کیے، اخیر میں انہوں نے یہی کہا کہ آپ کے معجزات شمار اور گنتی سے زیادہ ہیں. اس کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں.
ये कोई समझ में ना आने वाली बात नहीं है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजिज़ात, ये लफ्ज़ मौजिज़ा एजाज़ से बना है। एजाज़ के माने किसी को मुकाबला करने से आजिज़ कर देना, कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता उसके। तो रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजिज़ा ज़ाहिर किए। मौजिज़ा शरीयत में कहते हैं आदत के खिलाफ ऐसा काम करना नबी और पैगंबर का कि लोग वैसा काम करने से आजिज़ हों, उसका मुकाबला ना कर सकें। तो इससे आप समझ सकते हैं कि अगर कोई शख्स असबाब के ज़रिए से पढ़ लिख कर तालीम हासिल करके असबाब को जमा करके अगर आसमानों पर चढ़ता है तो मौजिज़ा नहीं बोलेंगे उसको। मौजिज़ा आदत के ख़िलाफ़ होता तो उसमें तालीम के ज़रिए और मुख्तलिफ ये लेबॉरेटरी के ज़रिए काम करके बड़ा से बड़ा आदमी कोई भी काम दिखा दे उसको मौजिज़ा नहीं बोलते। मौजिज़ा कहते हैं आदत के ख़िलाफ़ होना। तो आज अगर दुनिया आसमानों की तरफ जा रही है, चाँद में उतर रही है, तो उसको मौजिज़ा नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये सब इंसान असबाब को इख्तियार करके कर रहा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये मौजिज़ात, इसको हम क्या बयान करें, इसको कैसे हम गिनती और शुमार करें। लोगों ने इसको शुमार करने के लिए उसकी मुख्तलिफ़ जहतें मुकर्रर की हैं, मुख्तलिफ़ किस्में बनाई हैं उसकी। एक तो ये हो सकता है कि मौजिज़ा की हम दो तकसीम करें, उसकी दो किस्में बनाएं। एक मौजिज़ा वो है जो हिस्सी है और एक मौजिज़ा वो है जो मानवी। हिस्सी मौजिज़ा वो है जो नज़र आता है, दिखाई देता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंगूठे मुबारक से मीठे पानी के चश्मे बहने लगे, आपके लुआबे मुबारक से खुश्क कुएँ मीठे पानी से लबरेज हो गए, आपके इशारे से सूरज और चाँद पलट आए। ये तो हिस्सी हैं। ऐसी ही कुरान मजीद है कि लोग देखते हैं, उसको पढ़ते हैं, लेकिन ज़मीनों आसमान की सारी मखलूक मिलकर कोशिश करके उसके जैसी तीन आयतें नहीं बना सकते। ये सब नज़र आने वाले मौजिज़े हैं, हिस्सी मौजिज़े हैं। और एक दूसरी किस्म मौजिज़े की होती है मानवी, मानवी मौजिज़ा। मानवी मौजिज़ा क्या होता है? मानवी मौजिज़ा नज़र नहीं आता मगर वो अपना असर दिखाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानवी मौजिज़े का क्या कहने साहब। आप 13 साल मक्के मुकर्रमा में और 10 साल मदीने मुनव्वरा में, आप जमा करें 23 साल। इस 23 साल के अरसे में, इस मुख्तसर मुद्दत में 23 साल के, दुनिया में जबकि जहालत है और दुनिया में जबकि जुल्म बर्बरियत है, कुफ्र और शिर्क है, बुतपरस्ती है और खुदा का इनकार है और क्या कुछ है, ऐसे में इस 23 साल के मुख्तसर अरसे में सारी दुनिया की काया पलट देना, मशरिक व मगरिब शुमाल व जुनूब में तौहीद का डंका बजा देना और ये के पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम को फैला देना और लोगों के दिलों को मुनव्वर कर देना, ये सबसे बड़ा इस मानवी मौजिज़ा है। आप देखते हैं कि अम्बिया अलैहिस्सलाम बड़ी बड़ी उम्रें पाए, नूह अलैहिस्सलाम कितनी बड़ी उम्र पाए, लेकिन इतनी बड़ी उम्र के बावजूद और ये कि पूरी दुनिया के लिए भी नहीं भेजे गए थे वो,
پیغمبر اپنے اپنے خاص مقام کے لیے آتے تھے, لیکن اس خاص قوم کے لیے, ایک خاص ملک کے لیے, اور تھوڑے سے دنیا کی, اتنی بڑی دنیا کے اندر تھوڑے سے دائرے کے اندر سینکڑوں سال کوشش کر کے بھی پوری قوم کو مسلمان نہیں بنائے اور مسلمان نہیں ہو سکی قوم. نوح علیہ السلام 950 سال تبلیغ کی ہے, یا اس سے بھی زیادہ, مشکل سے 80 آدمی اسلام قبول کیے تھے. تو یہ آپ اندازہ کیجیے کہ 23 سال کے اس عرصے میں ایک طرف تو مخالفین ہیں, جنگ ہے, جدال ہے, قتال ہے, اور لوگ طرح طرح سے جان کے در پہ ہیں, اور کیا کچھ ہے, ہجرت کرنا پڑ رہا ہے, وطن کو چھوڑنا پڑ رہا ہے, اور کہاں کہاں جانا پڑ رہا ہے, سب کچھ, بڑی بڑی طاقتیں اور قوتیں مقابلے کے لیے کھڑی ہو گئی ہیں. لیکن یہ ہے کہ دیکھتے ہی دیکھتے ساری کائنات منور ہو گئی. یہ حصہ معجزہ ہے. ہم سر دست ہمارے ان دو محافل میں یہ معنوی معجزہ ہے اور حصہ معجزے کو ہم بیان کر رہے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو معجزات کے دیکھے گئے ہیں, دیکھے جاتے ہیں, اب اس کو کیسے بیان کریں, تو اس کو بیان کرنے کے لیے بھی لوگوں نے اس کی تقسیم کی کہ یہ یہ قسمیں بنائیں اور کوشش کریں بولنے کی اور بیان کرنے اور سمجھانے کی, تو اس کے لیے بھی کئی قسمیں بنائیں گے. یہ قسم تو یہ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں تشریف آوری سے پہلے کے معجزے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے کے معجزے, کیونکہ آپ اس دنیا میں تشریف لانے سے پہلے روز اول سے کائنات کے لیے بھیجے گئے ہیں, تو وہاں حضور کے معجزے ہیں. ایک تو آپ کے دنیا میں آنے سے پہلے کے معجزے, اور پھر دوسرا یہ کہ آپ اس دنیا میں جب تشریف لائے تو آپ کے بعثت سے پہلے کے معجزے, ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا اس سے پہلے کے معجزے, پھر اعلان نبوت بعثت کے بعد کے معجزے, پھر اس میں وہ پھر تقسیم کرتے ہیں کہ بعض وہ معجزے ہیں جو آسمانی دنیا کے ہیں, بعض وہ معجزے ہیں جو اس زمین دنیا سے متعلق ہیں. تو اس طرح سے کوشش کرتے ہیں کہ معجزات کو آپ کے شمار کریں اور بیان کر سکیں. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں یہاں زمین پر آنے سے پہلے کے معجزات تو بے حساب. آپ جانتے ہیں کہ آپ کی شہرت, آپ کا ذکر کہاں کہاں نہیں عالم میں, آسمانوں میں آپ کا ذکر, عرش پر آپ کا نام لکھا ہوا, اور جنت کے پتے پتے پر آپ کا نام مبارک, آسمانی دنیا کی مخلوق کے سینوں پر اور ان کی زمینوں پر آپ کا نام مبارک, اور آسمانوں پر آپ کے ذکر کے چرچے کے لیے جگہ جگہ نورانی کمانے اور اس کے اوپر آپ کے القاب اور آپ کے اسماء مبارکہ لکھے ہوئے. یہ آپ کی نبوت سے, آپ کی دنیا میں تشریف آوری سے پہلے آپ کی محبوبیت, سارا عالم آپ سے محبت کرتا ہے, آسمان آپ سے محبت, زمین آپ سے محبت, چاند آپ سے محبت, ستارے آپ سے محبت, پہاڑ آپ سے محبت, اور آپ خود فرماتے ہیں کہ احد یحبنا ونحن نحبه, احد پہاڑ وہ ہم سے محبت کرتا ہے, ہم اس سے محبت کرتے ہیں,
उहद पहाड़ को हुजूर से ऐसी ऐसी मोहब्बत थी, हुजूर जब उस पर तशरीफ फरमा होते तो पूरा पहाड़, आप देखें कितना बड़ा अजीम पहाड़ है, सारा पहाड़ झूमने लग जाता था। तो आपकी दुनिया में तशरीफ आवरी से पहले आपकी महबूबियत और आपका चर्चा और आपका जिक्र और आपके नाम मुबारक का पूरे आलम के अंदर जगह जगह कंधा कर दिया जाना, अम्बिया अलैहिस्सलाम का अपनी अपनी उम्मत के लिए उम्मत को आपका आपकी तशरीफ आवरी का ऐलान करते जाना, हर नाजिल होने वाली अल्लाह की तरफ से उतरने वाली किताब में आपका जिक्र, आपकी तज़ीम, आपकी तारीफ, आपकी तौसीफ, ये सब आपकी दुनिया में तशरीफ आवरी से पहले के मौजूदे हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ लाए तो बेसत से पहले के मौजूदे उसके क्या कहने साहब, वो तो इस कदर मौजूदे हैं, शुमार से बाहर हैं। मैं आपको अंदाज़ा करने के लिए जिक्र करता हूँ मैं, कि आप अंदाज़ा करते जाइए, आप गिनते चले जाइए, आप खुद अंदाज़ा कर लेंगे। मिसाल के तौर पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ ला रहे हैं, आपके तशरीफ आवरी का वक्त करीब आ गया। बीबी आमिना कहती हैं कि मैं क्या देखती हूँ कि एक नूर निकला और ऐसा चमका कि मुल्क शाम के महलात नजर आ गए मुझे। और कहते हैं कि बस ऐसा हो गया, दुनिया में ऐसा इंकलाब आ गया कि कुफ्र की बड़ी बड़ी ताकतें लर्जा बरंदाम हो गईं और ईरान की फारिस की हुकूमत का सबसे शानदार महल, जो के अंधेरी रातों में सितारों के मानिंद जगमगाता और चमकता था, उसके बारह कंगूरे झड़ गए और दरियाओं का रुख बदल गया, सावा दरिया जो है सूख गई और जंगलों में मैदानों में ऐसा हुआ कि जगह जगह हरनियाँ हैं कि जानवर हैं कि खुशियों में दौड़ रहे हैं, चौकड़ियाँ भर रहे हैं और हुज़ूर के नगमे और तराने गाने लगे हैं। ये जब आप तशरीफ ला रहे हैं तो ऐसा हो रहा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, क्या हुआ, फहद पड़ा हुआ था, देखते ही देखते बारिश शुरू हो गई और हजरत दाई हलीमा कहती हैं मैं जब आपको लेकर चली तो मेरी सवारी नहायत दुबली पतली थी और पहली बात तो यह है कि मैं जब आपको लेकर आई अपने खेमे के पास पहुंची तो मेरी ऊँटनी के में दूध नहीं था, क्या देखती हूँ कि उसके थन दूध से भर गए और जिस सवारी पर मैं चल रही थी वो सवारी नहायत कमज़ोर थी और बहुत मुश्किल से उसको बढ़ाया जाता था आगे, लेकिन अब ये हाल था कि सारे काफिले से आगे जा रही है और उसकी नुकेल को खींच खींच कर उसको रोकना पड़ रहा है। और कहती हैं कि जब कबीले में हम पहुंचते हैं नहायत काहत शादी थी, बारिश नहीं था, चारा नहीं था, लोगों के पीने के लिए पानी नहीं था, देखते ही देखते पानी बरसा, ऐसा बरसा कि जलथल हो गया, हर तरफ हरियाली और सब्जा उगने लगा। और कहती हैं कि बकरियां ऐसी दुबली पतली हो गई थी, लेकिन जब बकरियां लेकर जंगल को मेरे बच्चे गए तो शाम में जब बकरियां आईं तो उनके पेट भरे हुए थे और थन दूध से भर गए थे। लोगों ने कहा कि हलीमा तुम्हारी बकरियां कहाँ चली हैं, क्या हो गया, तो वो कहती हैं कि जब से साहेबजादे को मैं लेकर आई हूँ घर में बरकत ही बरकत है। लोगों ने कहा लोगों देखो ये हलीमा की बकरियाँ जहाँ चल रही हैं तुम भी वहीं अपनी बकरियों को चलाओ।
ये तो नबूवत से पहले की, आप अंदाज़ा करते जाइए। आपको अगर सीरत मालूम है हुज़ूर की, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात तैयबा मालूम है, तो एक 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 दिन एक एक कई कई आपको मोजज़ात मिलते चले जाएंगे। ये जो मोजज़ात हैं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पहले के, इसको यानी इसके लिए हर मर्तबे की मुनासबत से हर एक के नाम अलग अलग हैं। ये जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पहले के जो मोजज़ात हैं, इसको शरीयत की इस्तेलाह में इरहास कहते हैं। है मोजज़ा ही, लेकिन इसका नाम इरहास है कि ताकि लोगों को मालूम हो कि आइंदा क्या होने वाला है। एक अंदाज़ा कर लें लोग कि जब हुज़ूर ऐलान नबूवत कर देंगे तो उस वक्त ताकि दुनिया मान ले हुज़ूर को। ये मोजज़ात, लेकिन इसको कहते हैं इरहास। इरहास का मतलब ये नहीं है कि मोजज़े से बाहर है वो, इरहास भी मोजज़ा ही है, लेकिन चूँकि ऐलान नबूवत नहीं हुआ है इसीलिए ये बुनियाद को मजबूत करने वाली चीज़ है। हुज़ूर के ऐलान के लिए अभी से राह हमवार हो रही है, तो इसीलिए इसको इरहास कहते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मोजज़ात हैं, तो ये नबूवत के ऐलान नबूवत से पहले आप फरमाते हैं, मैं जब चलता हूँ तो क्या होता है, चलता हूँ किसी पत्थर के पास से मैं बढ़ता हूँ तो पत्थर मुझे सलाम करता है, किसी दरख्त के पास से जाता हूँ तो दरख्त मुझे सलाम करता है। फरमाते हैं आज भी मुझे वो दरख्त और वो शजर वो हजर मालूम है जो मुझे सलाम किया करते थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं चलता, धूप होती तेज़, लेकिन मैं धूप में निकलता, लेकिन अबर आता कि साया कर देता था, मुझे धूप से बचाता था। रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जाते और अबर चलते रहता, और किसी मुकाम पर आप क़याम फरमाते और वहाँ दरख्त होता तो दरख्त की डालियाँ किसी और तरफ होती, लेकिन हुजूर जिस तरफ बैठते डालियाँ उस तरफ झुक जाती हैं और आपको साया दे देती हैं। और कितने वाक़ियात भरे पड़े हैं ये, ये तो हम आपको सिर्फ इशारे के लिए बोल रहे हैं, थोड़े समझने के लिए बेहिसाब वाक़ियात हैं। बुहरे राहिब का वाक़िया और कितने वाक़ियात ऐसे हैं, ये सब ऐलान नबूवत से पहले के हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात को जो तकसीम करते हैं उनमें मिन जुमला एक किस्म मोजज़े की ये होती है कि उसको हुजूर की खसूसियात करार दिया जाता है। है मोजज़ा, लेकिन कहते हैं हुजूर की खसूसियत जो हुजूर से जुदा नहीं होती कभी भी, हुजूर से जुदा नहीं। ये मोजज़ा देखते हैं आप, पहाड़ आपको सलाम, पत्थर आपको सलाम कर रहा है, हजर आपको सलाम कर रहा है और अबर साया कर रहा है, ये गैर चीज़ें हुजूर की जिस्म अथर से अलग हैं ये, लेकिन कुछ वो मोजज़े हैं जो आपके जिस्म अथर से कभी जुदा नहीं होते, बिल्कुल हमेशा आपके साथ आपके जिस्म अथर में रहते हैं, ये भी मोजज़े हैं। और इनके नाम मुनासबत से उनके नाम अलग कर दिए जाते हैं, लेकिन है मोजज़ा। मिसाल के तौर पर आप जानते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अथर का क्या हाल था, आपके जिस्म अथर का साया ही नहीं था, मोजज़ा है, मोजज़ा। नूर ही नूर है तो नूर को कहाँ से साया होगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अथर तो ऐसा था कि उसकी ऐसी खुशबू महकती थी कि जिस रास्ते से चलते रास्ते महकने लगते, जिस गली से चलते गली महकने लगती थी। वह अहादीस में ये तफसीलात हैं पूरी, ये हम तो बयान भी नहीं कर सकते उसको, जो हकीकत है उसकी। लोग बाद में गुजरते तो यकीन कर लेते थे कि इधर से हुज़ूर गुजरे हैं, अरे भाई कैसे मालूम, देखो खुशबू महक रही है। ये मोजज़े हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अथर के साथ हमेशा, ये खुशबू थोड़े दिन के लिए आती और जाती नहीं थी, ये खुशबू तो हमेशा आपके साथ रहती थी। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमाल, आपका कमाल, ये मोजज़े हैं। ये कैसे मोजज़े हैं, कभी जिस्म आपसे अलग होने वाले नहीं हैं, आपका जमाल कभी अलग नहीं हुआ। ऐसा नहीं कि बस धोले के धो के करके और उस जमाल वाले, नहीं नहीं नहीं, वो उस पानी को भी जमाल आपके आपके चेहरे अनवर को लगने से मिला हो, ये आपका जमाल, ये था मोजज़ा आपका।
आपके जमाल को अल्लाह ने ऐसा करम किया है, मैं बहुत मरतबा बयान किया हूँ कि शारहीन हदीस और शमाइल लिखने वाले और शमाइल की शरह करने वाले सब ये बताते हैं कि अल्लाह का ऐसा करम हुआ, बल्कि हुजूर का ये करम कि अपने जमाल पर आप पर्दा डाल के रखें। अगर आपका जमाल को आप जाहिर कर देते तो दुनिया वाले अपने दिलों को काट देते और सब ख़त्म हो जाते हैं। ये आपके जमाल, ये सब मोदी जी हैं, लेकिन इसको क्या कहते हैं, इसका नाम रखते हैं खुसूसियात, ये खसाइस सब मोदी जी हैं। तो ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुसूसियात, ये मोदी जी। अब इसको क्या कहें, ये तो मुस्तकिल तौर पर ये एक महीने का गालिबा जो है ये दर्स हुआ है कि हुजूर की खुसूसियात क्या हैं, हुजूर का जमाल कैसा है, हुजूर के जमाल की क्या कैफियत है, तकरीबन ये एक महीने का सबक हुआ है। तो इसको अब आप क्या थोड़ी सी देर में क्या सुन सकते हैं, सिर्फ हम इतना ही कह सकते हैं कि पूरी इस कायनात का जमाल हुजूर खुद फरमाते हैं, लोगों तुमको कुछ मालूम ये जो कायनात के अंदर जमाल किससे है, अना मलीहुन, मेरी मलाहत से जमाल मिला सको, हदीस शरीफ में अना मलीहुन, मेरी मलाहत से सबको जमाल मिला, जिसको जितना उसके बखदत देते जा रहे हैं जमाल को, इन्ना माना कासिम अल्लाह होती, अल्लाह दे रहा है मुझे और मैं सबको जमाल उसकी मुनासबत से तकसीम करता हूँ। यूसुफ अलैहिस्सलाम को आधा जमाल मिला। तो ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुसूसियात हैं। अब हम आते हैं बिरसत के बाद, अब इसको आप जमा कर लें, हज़ारों आपके मौजूदात मिल जाएंगे यहाँ तक। अब बेशक आपका ऐलान नबूवत हो रहा है कि लोगों मैं अल्लाह की तरफ से आखिरी नबी भेजा गया हूँ और तुम्हारे लिए पयाम लाया हूँ, तुम्हारी कामयाबी का फलाह का दुनिया और आखिरत का मुझ पर ईमान लाओ, हुजूर ऐलान फरमा रहे हैं बेशक हो। अब इसके बाद क्या कहने साहब, अब लोग कहते हैं, कुछ लोग तो वो थे कि हुजूर के इस बात को सुनते ही ईमान ला लिए, और कुछ वो थे कि हुजूर के चेहरे अनवर को देखते ही ईमान लाए, कुछ ऐसे थे कि हुजूर की आवाज़ को सुनते ही ईमान ला लिए, कुछ ऐसे थे कि उनको दलील की ज़रूरत नहीं थी, कुछ वो थे कि उनको दलील की ज़रूरत थी। उन्होंने कहा आपकी दलील पेश करो, आप नबी हैं तो आप बताओ क्या दलील है, तो मौजूदा। अब दलील में जब भी आप हुजूर पेश किसी चीज़ को पेश करिए, वो मौजूदा मौजूदा वो मौजूदा, क्योंकि दुनिया वाले ऐसा नहीं कर सकते थे। अब इन मौजूदात को अगर तकसीम करें हम, तो फिर उसके लिए भी तकसीम हो सकती है। समझने के लिए आपको मैं तकसीम करके बताऊं आपको कि आसमानी मौजूदे और ज़मीनी मौजूदे। उसके बाद अब हम पहले आसमानी अगर मौजूदे को शुमार करते हैं, मैं समझता हूं कि आज का दर्स शायद वक्त इसी पर ख़त्म हो जाए, लेकिन मैं कोशिश बात की करूँगा। आज के हद तक तो हम ये चल रहे हैं, कल जो हमारा सबक होगा तो उसमें हम कोशिश करेंगे कि वाकयात को कम बयान करें, मौजूदात की एक तफसील सुना दें आपको, ताकि मालूम हो जाए आपको। आज अब आप चलिए आसमानी मौजूदे, आसमानी मौजूदे में सबसे पहले अगर हम शुरू करते हैं तो वाकयात तो मैं नहीं बयान करूँगा, लेकिन मशहूर तरीन वाकया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज। मेराज तो ऐसा मौजूदा है कि कायनात में किसी को सरफराजी नहीं हुई। मेराज में कितने मौजूदे हैं, आम शारीन हदीस उसमें गहराई में नहीं गए, आप गहराई में जाएंगे तो बहुत मालूम हो जाएगा आप। गहराई में गए बगैर भी आम शारीन हदीस लिखते हैं, कम से कम 12 मौजूदे हैं उसके अंदर, 12 मौजूदे। एक वाकया हो रहा है और 12 मौजूदे हैं उसके अंदर, ज़मीन से आसमानों पर जाना और फिर मल आला की सैर करना, अल्लाह के दरबार में पहुंचना और फिर अल्लाह का दीदार होना और जन्नत की सैर करना, दोज़ख़ का मुशाहदा करना और फिर ये कि आपका तशरीफ़ लाना, थोड़ी देर के अंदर लाखों करोड़ों अरब खरब हा कितनी अल्लाह को मालूम मसाफत है, थोड़ी देर के अंदर ये सब कुछ तय कर लेना, ये कितना बड़ा मौजूदा है। इसमें अब आप देखिए कि अब ये वाकयात को तो नहीं सुनाऊंगा मैं, वो मेराज से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन अब जो बात आप सुनिए कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज से तशरीफ लाए और इरादा किया आपके मैं वाक्य मेराज बयान करूं लोगों को, तो उम्मे हानी ने
अर्ज किया, या रसूलल्लाह आप ये ऐसा वाकया है कि लोग इनकार कर देंगे हालात जैसे भी हैं। उन्होंने फरमाया नहीं, मैं बयान करूँगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाए, बयान फरमाते ही लोग अब जो कुछ मुखालफत किए और ये किए, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु पास गए और कहने लगे कि आपके साहब क्या बयान करें, आपको कुछ पता है? उन्होंने कहा क्या बयान करें? कहने लगे कि भाई बयान ये कर रहे हैं कि मेरा मेराज का वाकया बयान कर रहे हैं, बैतुल मुकद्दस तक गए आसमान। उन्होंने कहा हुजूर बयान किए तो मैं मान लाता हूँ। खैर हुआ तो अब दुश्मनों ने, अबू जहल ने कहा ये बहुत अच्छा मौका है, अब देखो चल के अब हम बात करेंगे। वो आया, कहने लगे अच्छा आपको मेराज हुई, बैतुल मुकद्दस गए, इसके लिए तो जाने को एक महीना, आने को एक महीना लगता है। अच्छा आप ये बताओ बैतुल मुकद्दस में कमान कितने, बैतुल मुकद्दस में खिड़कियाँ कितने, बैतुल मुकद्दस में दरवाजे कितने, बैतुल मुकद्दस में वो फलां चीज़ क्या, फलां चीज़ क्या, फलां चीज़ क्या, फलां चीज़ शुरू कर। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और हुजूर का मौजज़ा बैतुल मुकद्दस बिल्कुल मेरे सामने हो गया। अब बोलते जा रहा हूँ मैं, और इतनी बातें बयान की कि शायद उनको भी नहीं मालूम था। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए सुनो, एक और बात सुनाता हूँ तुमको। ये है कि जब हमारी सवारी जा रही आ रही थी तो रास्ते में तुम्हारे काफिले मिले जो अब तुम्हारे पास पहुँचने वाले हैं, और ये है कि तुम्हारी जो तुम्हारे काफिले थे उन काफिलों में से एक ऊँट तो वो गिर के मर गया, उसकी गर्दन टूट गई। ये ऊँट भाग गया, लोग उसकी तलाश में थे, अभी मिला नहीं था उनको। ऐसा है, अच्छी बात। तो उन्होंने कहा कि काफिले आएंगे तो पूछेंगे। अच्छा ये बताइए कि काफिले कब तक आएंगे, कहाँ हैं? हुजूर ने फरमाया कि देखो काफिले इस वक्त फुला देंगे, चारशंबे के रोज़ तक आ जाएंगे काफिले, चारशंबे की मगरिब तक आ जाएंगे काफिले। पीर के दिन का वाकया था ये, चारशंबे मगरिब तक पहुँचे। उसने कहा देखो अब चारशंबे की मगरिब तक नहीं आए तो अब क्या होगा? अब वो इंतज़ार करता रहा, सूरज डूबने के करीब आ गया, सूरज जो डूबने के करीब आ गया तो कहा कि अब मौका है, अब बताएंगे कि कहाँ है आपका वो मौजूदा और आप गए थे और फलां ये बात, तो अभी तो काफिले आए नहीं। अब वो खुश है, खुश हो रहा है दिल दिल में। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म फरमा दिया सूरज ठहर जा। बस सूरज ठहर गया, देखते ही देखते काफिले आने लगे। तो फिर काफिले वालों से पूछे कि भाई क्या वाकया है? कि एक तेज़ रफ्तार ऐसी सवारी गई और उसकी वजह से हमारा एक ऊँट भिदक गया और नीचे गिर गया, उसकी गर्दन टूट गई, ऊँट भाग गया और मिला नहीं था और तलाश में। तो बस सूरज ठहर गया, रुक गया। इसको कहते हैं हब्से शम्स, हब्स हब्स के माने रोक देना, सूरत को आपने रोक दिया। आप तो एक मौजूदा बहुत मशहूर सुने हैं कि रद्द शम्स, सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्ला वजू के जानों पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर मुबारक रखकर आराम फरमा रहे थे, असर की नमाज सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नहीं पढ़े थे, यहाँ तक कि सूरज डूबने को डूब गया। तो वो फिक्रमंद हो गए और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बेदार हुए तो अर्ज किए या रसूलल्लाह ऐसा हुआ? तो हुजूर ने हुक्म दिया सूरत पलट किया, सूरत पलट किया गया, असर पड़ लिया, हुजूर फरमा चले जाओ, चले गए। ये तो बहुत मरतबा सुने हैं आप वाकया, इस बात में मुख्तसर कर दिया इसको, लेकिन आपको मैं एक अजीब व गरीब वाकया सुनाता हूँ। ये तो ये सूरत को रोकने और पलटाने का वाकया आप सुन लिए, चाँद का वाकया भी आप सुने हैं बहुत मरता, आसमानी चूँकि अब मौजूदात आसमानी शुरू किए हम, चाँद का मौजूदा तो आप सुने हैं। चाँद को यहूदियों के पास अबू जहल और ये दुश्मनान इस्लाम मक्के से यहूदियों के पास गए और कहने लगे भाई हम तो सब मुकाबला करते करते थक गए, कुछ तो भी बताओ तुम आखिर क्या, तो भी कोई ऐसी बात बताओ कि हम जो है मुकाबला कर सकें। तो यहूदियों ने कहा कि भाई देखो अगर वो नबी हैं तो एक, अगर नबी नहीं हैं, कोई जादू है उनके पास, तो फिर ये जादू आसमानों पे नहीं चलता, आसमानों की एक बात बताते आपको हम, चांद को दो टुकड़े करके बता दो। तो ये मशहूर वाकया है। और उसने कहा कि
अबू जहल ने कहा कि आप चांद के दो टुकड़े करके बता दीजिए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अच्छा चलो। तो रात का वक्त था, जबल अबू कुबैस पर मक्के मुकर्रमा काबतुल्ला के बाजू जो पहाड़ है जिस पर गालिबन सरकारी इमारतें बन गई हैं उस पर तशरीफ ले गए। और हुजूर ने सब देख, सब जानते हैं आप हजरात सारे के हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांद को इशारा किए और चांद पहाड़ के दो टुकड़े होकर एक टुकड़ा पहाड़ के एक तरफ चले गया, दूसरा टुकड़ा दूसरी तरफ चले गया, फिर आप इशारा किए दोनों टुकड़े आए और मिल गए और चांद फिर एक अपनी जगह पर आ गया। और आज तक भी चांद में कहते हैं जाने वाले, चांद में देख कर आने वाले उसके अंदर वो शिगाफ मौजूद है दो टुकड़े में। ये एक अजीब व गरीब वाकया सुनाता हूँ, वक्त है भी। मैं एक अजीब व गरीब वाकया सुनाता हूँ आसमानी मोजीजे का। तो एक तो एक वक्त ऐसा आया कि सूरत को पलटाया, एक वक्त ऐसा आया कि सूरत को आप रोक दिए, एक वक्त ऐसा आया कि आप चांद के दो टुकड़े किए। लेकिन एक ऐसा भी वक्त आया कि एक ही वक्त में सूरत को डुबो ग्रूप भी करे और सूरत को निकाले भी और चांद को आसमान से नीचे उतारे भी, उसके दोनों टुकड़े किए और चांद को ऊपर भेज दिए। अजीब व गरीब वाकया, ये वाकया भी लोगों ने लिखा है, किताबों में ये वाकया मौजूद है कि कुफारे कुरैश देखे कि भाई मुकाबला कर ही नहीं सकते हम और थक गए वो लोग, और इस्लाम है कि फैलते चले आ रहा है और मुसलमानों की तादाद बढ़ती चली आ रही है, लोग मुसलमान होते चले आ रहे हैं, आखिर क्या किया जाए। तो उन्होंने एक ख़त लिखा मुल्क शाम के अमीर को, ये देखिए एक साहब नबूवत का ऐलान किए हैं, वो कहते हैं कि आखिरी नबी हैं और वो लोग हैं कि ईमान कबूल करते जा रहे हैं, उनके मज़हब में दाखिल होते जा रहे हैं और बुत परस्ती के ख़िलाफ़ ऐलान कर दिए हैं वो, और बुत परस्ती ख़त्म हो जाने को है और ऐसा ही होगा रहेगा तो बुत परस्ती और ये मज़हब पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो हमारी दरख्वास्त है कि तुम फौरन जल्दी से पहुंच जाओ मक्के मुकर्रमा को और उनका मुकाबला करो, वरना ये मज़हब बुत परस्ती ख़त्म हो जाएगा। तो वहाँ का जो अमीर था मुल्के शाम का, तो वो उसका नाम था हबीब। तो हबीब जो है अपने लाव लश्कर को लेकर निकला वहाँ से अपने साथ और सीधा मक्के मुकर्रमा को पहुँचा। तो अबू जहल और कुरैश के बड़े बड़े लीडर उसका बहुत ज़बरदस्त इस्तकबाल किए और उसके लिए बहुत बड़ा खास डेरा डाले और बहुत शान और शौकत के साथ उसको इस्तकबाल करके एहतमाम किए उसका। और उसके बाद फिर सब जमा हुए, सबों ने कहा कि देखिए ये सूरत हाल है और ये है और ये है, मुसलमानों की तादाद बढ़ती जा रही है, लोग इस्लाम कबूल करते चले आ रहे हैं और ये, और वो उनके पास जादू है क्या है पता नहीं कि अपने जादू से सबको जो है मशहूर कर दे रहे हैं। तो उसने कहा अच्छा, चूँकि अमीर था वहाँ का, गवर्नर था, बादशाह था वो, तो और बहुत लाओ लश्कर के साथ आया था, उसने कहा अच्छा तो बुलाओ उनको। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मारूज़ा पेश किए कि मुल्क शाम का अमीर आया हुआ है और आप तशरीफ़ ले चलें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए अच्छी बात है चलेंगे। हुज़ूर जब चलने लगे सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के या रसूल अल्लाह मैं भी चलता हूँ, और सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की या रसूल अल्लाह मैं भी चलता हूँ। तो अब ये हज़रा निकलते हैं और उसके पास जब पहुँचते हैं तो बहुत शान और शौकत के साथ तख्त पर बैठा हुआ था, उसके अतराफ उसके लाओ लश्कर सब थे। जब वो हुजूर को देखा, देखते ही एकदम खड़े हो गया और नीचे उतर गया और अबू जहल और सारे लोग परेशान हैरान हो गए कि ये क्या मामला, इस पर भी जादू चल गया है। तो और उसके बाद
رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم تک پر تشریف فرما ہوگے. تو اس نے کہا کہ آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ دیکھو میں اللہ کا رسول ہوں اور اللہ نے مجھے توحید کا رسالت کا پیام دے کر لوگوں کی بھلائی کے لیے بھیجا ہے، میں اس کی دعوت دیتا ہوں لوگوں کو. تو اس نے کہا اچھا آپ کے پاس ہر پیغمبر کے معجزے، ہر پیغمبر معجزے دکھائے ہیں، معجزے لائے ہیں، آپ کے پاس کیا معجزہ ہے؟ تو حضور نے فرمایا میرے پاس معجزہ، ارے تم جو چاہتے ہیں معجزہ دکھا دیتا ہوں. تو حضور نے کہا جو چاہتے ہیں معجزہ دکھاتے ہیں آپ. اچھا تو انہوں نے کہا اچھا معجزہ آپ دکھاتے ہیں تو ایسا کیجئے کہ اب اس وقت کیا ہو رہا ہے، سورج نکلا ہوا ہے نا، ہاں سورج نکلا ہوا ہے، آپ کیا کرنا ہے اس وقت، سورج کو ڈبونا، غروب کر دینا سورج کو، اور غروب کر کے چاند کو نکالنا، چاند کو نکال کے اس کو زمین پہ لانا اور اس کے دو ٹکڑے کرنا، پھر ٹکڑوں کو جوڑنا، جوڑ کے پھر چاند کو اوپر بھیجنا، اس کو پھر غروب کرنا، سورج کو لانا. تو میں کہا ٹھیک ہے کر دیں گے. تو وہ جب دیکھا نشان ان کی تو اس کے دل میں بولا بھائی یہ نبی معلوم ہوتے ہیں. تو اس نے کہا جب یہ اتنا بڑا کام کر سکتے ہیں تو میرا اپنا ایک ذاتی کام بھی کرا دینا ان سے. تو اس نے کہا کہ بھائی دیکھیے میرے دل میں ایک بات ہے، وہ بھی پوری کر دینا آپ. ٹھیک ہے اچھی بات ہے وہ بھی کر دیں، اور بولنا کیا بات ہے میرے دل میں، وہ تو اچھی بات ہے. چلو کہاں، تو پہاڑ پر چلو. تو آپ اور سارے کفار قریش اور تشریف لے چلتے ہیں، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ ہیں، اور پہاڑ پہ پہنچ گئے. تو حضور نے فرمایا یہ واقعہ لکھا ہوا ہے، یہ کوئی زائد واقعہ نہیں ہے. تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو ہے نا دن ہے اس وقت، سورج نکلا ہوا ہے، نکلا دکھ رہا ہے نظر سورج. آپ نے اشارہ کیا ڈوب جا، دیکھتے ہی ایسا ڈوبا کہ اندھیرا چھا گیا پورا. پھر آپ نے فرمایا چاند نکل کے آ جا، تو چاند اوپر چلو گیا. پھر فرمایا اتر جاؤ، چاند نیچے آ گیا، دو ٹکڑے ہو جاؤ، دیکھتے ہی دو ٹکڑے. پھر آپ نے فرمایا کہ چاند مل جا، ملا اور پھر اوپر چلے جا، اوپر چلے گیا، ورنہ سورج اتر نکل کر آ جا، سورج نکل گیا. ایک ہی وقت میں چاند کو، سورج کو غروب بھی کیے اور سورج کو طلوع بھی کیے، ایک ہی وقت میں چاند کو غروب بھی کیے، چاند کو طلوع بھی کیے، اور اس کے ٹکڑے بھی کیے اور ان کو ملا کے دیے. تو پھر اس نے اور اس نے کہا اب میرے دل کی بات بولیے، کیا وہ تو بولیے. تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو تمہارے دل کی کیا بات ہے بولوں میں، تمہارے دل کی جو بات ہے وہ پوری ہو گئی. جاؤ تو کیا، تو تمہاری ایک بچی وہ لنگڑی اور وہ لولی ہے، اور اندھی ہے اور بہری ہے، اور تم اس کا ہزاروں علاج کر کے تھک گئے ہو، اور گھر میں اس کو رکھ کے آئے ہیں اس وقت، اور تم چاہتے ہیں کہ تو وہ بچی اچھی ہو جائے. تم ایمان لائے، میں اسی وقت کلمہ پڑھا اور ایمان لایا، تم ادھر ایمان لایا، بچی بھی مسلمان ہو گئی، اور جاؤ اور بچی جو ہے تمہاری اچھی ہو گئی. اب وہ عجیب ہو گئی. اب اس کے بعد وہ سب لوگوں سے کہتا، اب ابو جہل وغیرہ کہنے لگے کہ کیا جادو چل گیا، تم کو کس لیے بلایا گیا تھا اور تم نے یہ کیا کیا؟ انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ جو ہے نبی برحق ہیں، میں ان پر ایمان لاتا ہوں، اور کفر کو ایمان پر ترجیح نہیں ہو سکتی، کفر مٹ کے رہے گا بھائی. اب پھر وہاں سے چلتا ہے وہ سیدھا، نکلتا ہے خوش ہو کر، اب وہ سیدھا اپنے گھر کو پہنچتا ہے، اور جا کے جو رات کے وقت پہنچتا ہے اور کھٹکا دیتا ہے، تو جو بچی چل نہیں سکتی تھی وہ آ کر دروازہ کھولتی ہے اور کہتی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تعجب ہوتا اس کو، مجھے کہتا بیٹی یہ کلمہ کون سکھایا تھا؟ تو کہتے ہیں کہ جس نے تم کو مسلمان بنایا اس نے مجھ کو یہ کلمہ سکھایا تھا.
आसमानी मोजीज़े हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने आसमानी मोजीज़े हैं रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। अब हम ज़मीनी मोजीज़ात को अगर गिनते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ी सी उसमें से तकसीम करेंगे कि मोजीज़ात आपके दरख्तों से ताल्लुक़ रखने वाले, हजर पत्थरों से ताल्लुक़ रखने वाले, इंसानों से ताल्लुक़ रखने वाले, इसको हम तकसीम करके चलते हैं तो ही समझ में आएगा आपको, ना तो कितने बयान करेंगे। तो दरख्तों से ताल्लुक़ रखने वाले मोजीज़ात को हम शुमार करना शुरू करते हैं। मैं मुख्तसर सी बातें तीन चार मोजीज़े दरख्तों के जिक्र कर देता हूँ। देखो दरख्तों में क्या होता है, दरख्त एक तो दरख्त होता है पूरा, और दरख्त की डालियाँ होती हैं, और दरख्त के फल फूल होते हैं। तो अब आप देखिए आप कि दरख्त का भी मौजूदा, दरख्त के डालियों का भी मौजूदा, दरख्त के फलों का भी मौजूदा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाते तो एक मरतबा तशरीफ़ फरमाते और आप इस्लाम की दावत दिए, लोगों को दीन की तरफ बुलाए, लोग मुखालफत करते रहे, यहाँ तक कि आपको खून आलूम भी कर दिए, आप बहुत फिक्र में बैठ गए थे। जिब्रील अमीन तशरीफ़ लाए, जिब्रील अमीन आए और यादत के लिए आए, और थोड़ा सा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खुशी दाखिल कर देना चाहते थे कि हुज़ूर बहुत फिक्रमंद हो गए हैं। जिब्रील अमीन हाजिर हुए, कहने लगे क्या रसूलल्लाह, तो कहने लगे देखो कौम ने क्या किया है ये, या रसूलल्लाह आप तो वो हैं कि कुल कायनात पर आपको इख्तियार दिया गया है, आपके इख्तियार के क्या कहने हैं या रसूलल्लाह। तो फिर जिब्रील अमीन कह रही या रसूलल्लाह ज़रा अब ये जो आपके सामने जो दरख्त नज़र आ रहे हैं आप ज़रा इनको बुलाइए ना। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरख्त को हुक्म देते हैं, बहुत दूर वादी के किनारे था दरख्त, फौरन चलते हुए पहुँच गया। और फिर उसके बाद उनका या रसूलल्लाह दरख्त को भेज दीजिए ना, तो फिर उन दरख्त से आपने हुक्म फरमाया कि दरख्त चले जा, तो फिर जहाँ था दरख्त वहाँ पहुँच गया। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ी देर जिब्रील अमीन कुछ कर दिया। और इस तरह के दरख्तों को बुलाने के बहुत वाक़ियात हैं, ये तो एक दरख्त को था, एक मरतबा ऐसा हुआ कि दो दरख्तों को बुलाए रसूल पाक, रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जा रहे थे और ज़रूरत के लिए जा रहे थे। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं इसको, ज़रूरत के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे, लेकिन मैदान इतना बड़ा था, वसी मैदान था, वहाँ कोई यानी आश्रय के लिए कोई चीज़ नहीं थी, खुला मैदान था, और कोई दरख्त भी नहीं थे कि कहाँ कहीं कोई आड़ और आसरा हो। तो हुज़ूर पाक सलाम बहुत दूर तशरीफ़ ले जाने, हज़रत जाबिर हुज़ूर के साथ साथ जा रहे थे, पानी लेकर के हुज़ूर को वज़ू बनाने की जब ज़रूरत होगी तो पेश कर दूँगा। रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत दूर तशरीफ़ ले गए, कोई सहारा नहीं मिल रहा था आसरा के लिए, तो वादी के बहुत दूर किनारे दो दरख्त नज़र आए। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे जानिब के एक दरख्त को हुक्म दे दिए आ जाओ, वो कहते हैं कि दरख्त ज़मीन को शक करते हुए पहुँच गया। फिर बाएं तरफ के वादी के दरख्त को हुक्म दे दिए आ जाओ, तो ज़मीन को शक करते हुए पहुँच गया। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसको बयान करते हैं, और उसके बाद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दरख्त के दोनों डालियों को पकड़ लिए, दोनों इसके और उसके डालियों को पकड़कर फरमाया कि मिल जाओ एक जगह। देखते ही देखते दोनों दरख्त मिल गए और सहारा हो गया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूरत से पार हो गए। उसके बाद हज़रत जाबिर कहते हैं कि हुज़ूर जब ज़रूरत फारिग हो गए तो उसके बाद दोनों दरख्त अलग अलग होकर खड़े हो गए। जब दोनों दरख्त अलग अलग होकर खड़े हो गए तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ सर से इशारा फरमाया, अपने सर मुबारक से ऐसा इशारा फरमाया सीधे जानिब के तरफ सीधे चले गए, बाएं तरफ ऐसा इशारा फरमाया बाएं जानिब तरफ बाएं तरफ चले गए, और वादी के दूर किनारों पर जा खड़े हो गए। एक वक्त का वाकया ये तो दरख्तों का था, दरख्त के
डालियों का और दरख्त के फलों का वाकया। एक मरतबा आप तशरीफ फरमा थे, सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन अतराफ बैठे हुए थे, एक शख्स आया, आकर कहने लगा कि ये आपके अतराफ बैठे हुए ये सारे लोग क्या कर रहे हैं। तो आपने फरमाया, मैं अल्लाह का आखिरी रसूल हूँ और सब मुझ पर ईमान लाए हैं और ये दीन की दावत का काम करते हैं। तो उसने कहा कि भाई आप आखिरी रसूल हैं तो आपके पास दलील क्या है, आपका शाहिद क्या है, अल्लाह का मिन शाहिद, क्या कुछ शाहिद है आपका। तो आपने फरमाया, देखो ये दरख्त है, नज़र आ रहा है तुमको दरख्त, अच्छा इस दरख्त के को अगर मैं हुक्म दूँ और इसकी डाली जो है अगर दरख्त से जुदा होकर मेरे पास आ जाए। तो उसने कहा, आप बताइए, आप हुक्म देते हैं दरख्त की डाली को कि तुम नीचे आ जाओ। तो दरख्त की डाली दरख्त से जुदा होकर नीचे उतरती है और सीधा चलते हुए हुजूर की खिदमत में पहुँच कर सीधा खड़े होकर सजदा रेज़ हो जाती है। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उठ जाओ और सीधा फिर अपनी जगह पर चले जाओ। डाली देखते ही देखते फिर चलती है और दरख्त पर पहुँचती है और अपनी जगह जुड़ जाती है। एक अरबी आया एक मरतबा, आकर उसने हुजूर के करीब पहुंचा तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए, अइना तुरीदू, कहाँ जा रहे हो तुम। उसने कहा कि ला अहली, मैं अपने घर में घर को जा रहा हूँ। तो हुजूर फरमाए कि हल्लका मिन खैरिन, क्या तुमको कुछ भलाई और नेकी चाहिए क्या। तो उसने कहा कि नेकी क्या होती है, क्या भलाई देते हैं आप। तो आपने फरमाया, देखो नेकी और भलाई की का काम यह है तुम्हारे लिए कि मैं आखिरी नबी हूँ, अल्लाह ने मुझे भेज दिया है, तुम मुझ पर ईमान लाओ, तुमको हर किस्म का खैर मिल जाएगा। तो उसने कहा कि भाई इसकी दलील क्या है, आपका कोई दलील दीजिए। आपने फरमाया, अच्छा दलील, अगर मैं ये जो है उसको झाड़ के उसकी शाखों उसके खोशों को हुक्म दूँ वो गवाही दे दें। तो आपने फरमाया, अच्छा बताओ। तो आपने कहा दरख्त के खोशों को के उतर के आ जाओ मेरे पास। तो दरख्त पर खजूर का दरख्त था, उसको खजूर लटके हुए थे, उसमें से एक इज्क एक कोशा उतरता है और उतर कर फिर चलते हुए ज़मीन पर हुजूर की खिदमत में पहुंचता है, फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सजदा रेज़ हो जाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन मरतबा उससे पूछते हैं कि क्या तू गवाही देता है मैं अल्लाह का रसूल हूँ। उन्हें कहता है कि मैं गवाही देता हूँ आप अल्लाह के रसूल हैं। फिर हुजूर पूछते हैं क्या तू गवाही देता है मैं अल्लाह का रसूल हूँ। तो उन्हें कहा मैं गवाही देता हूँ आप अल्लाह के रसूल। तीन मरतबा उससे गवाही तलब करते हैं। फिर उससे आप फरमाते हैं क्या तू अब गवाही देता है, तो मुसलमान हो जाता है उसी बात। फिर वो कहता है कि देखो या रसूलल्लाह, मैं तो इस्लाम कबूल किया, अब मैं जाऊँगा अपनी कौम में और उनमें ये बात उनको बताऊँगा, दीन को फैलाऊँगा, अगर वो मुसलमान हो जाएँ तो सबको लेकर आपकी खिदमत में आ जाऊँगा, वरना मैं आपके पास हाजिर हो जाता हूँ। ये तो अशजार की गवाही के रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ऐसा इख्तियार दिया कि हर चीज़ आपके की मुती फरमाबरदार और मुनकार आपके हुक्म को मानने वाली। चुनाचे आप देख रहे थे कि दरख्तों ने किस तरह से हुजूर की गवाही दी और कैसे आपकी इताअत और फरमाबरदारी की। इसी तरह से हर चीज़ पर आपका इख्तियार था और आपके मौजज़ात जो हैवा जमादात नबात क्या कहते हैं इसको, यानी नबातात से ताल्लुक़ रखने वाले, अशजार से ताल्लुक़ रखने वाले, इसके हम तीन चार वाक़ियात आपको बयान किए। अब हम इंशाअल्लाह आपको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात जो इंसानी से ताल्लुक़ रखने वाले हैं और अहजार से ताल्लुक़ रखने वाले हैं और कायनात की मुख्तलिफ़ चीज़ों से ताल्लुक़ रखने वाले हैं उसको हम बयान करेंगे। बस वक्त हो रहा है, इसीलिए एक जो है
दिलचस्प और किस्सा जो बहुत मरतबा सुना चुका हूँ मैं, और वो सुनाता हूँ और उस पर हम ख़त्म कर देंगे मुख्तसर सा। बहुत मरतबा हम सुनाए हैं इस किस्से को। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा तशरीफ़ ले गए और आप जा रहे थे एक जंगल में, वहाँ कुछ बकरियाँ चल रही थी। अब्दुल्ला बिन मसूद अभी मुसलमान नहीं हुए थे, ये बकरियाँ चरा रहे थे। तो हुज़ूर ने फरमाया, यहाँ किसी बकरी का कोई दूध हमको पिलाओगे? तो उन्होंने कहा कि ये तो बकरियाँ जो है दूसरों की हैं और अमानत हैं ये बकरियाँ, मैं इसका दूध आपको नहीं पिला सकता। तो आपने फरमाया, अच्छा ये तो ठीक बात है, सही बात है, लेकिन क्या कोई ऐसी बकरी भी है जिसको दूध नहीं है? हाँ वैसे बहुत बकरियाँ हैं, तो ऐसी बकरी लाओ ना। तो वो ऐसी एक बकरी को लाए, तो आपने फरमाया इसको तो दूध नहीं है, अच्छी तरह देख लो दूध नहीं है। अच्छा अब हम इसको हाथ लगाते हैं, उसके थन पे हाथ लगाते हैं, दूध आ गया उसको। आपने फरमाया ये दूध तो बकरी का या तुम्हारा तो या उनका तो नहीं है ना ये दूध? कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि इधर बकरी के थन में क्या दूध आया, मेरे दिल में ईमान आ गया और उसी वक्त वो मुसलमान हो गए। फिर ऐसे मुसलमान हो गए कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इनको लोग सारे अहले बैत में समझते थे कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हर ये को जाने के लिए, आपकी खिदमत में पहुंचने के लिए इजाज़त लेने की ज़रूरत थी। अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया बड़े इजाज़त के नहीं जा सकते अब, लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए ऐलान हुक्म फरमा दिए थे कि अब्दुल्ला तुम्हारे लिए मेरे पास आने के लिए इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं, जब तुम ये देख लो कि मैं घर में मौजूद हूँ पर्दा हटाना और अंदर आ जाना। ये अब्दुल्ला बिन मसूद वो कैसे मुसलमान हो गए आप देख रहे हैं। तो अब हम इंसानों से मुतल्लक मौजूदात का को शुरू कर दिए हैं, इंशाल्लाह कल आप तफसील से इसको सुनेंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस मजलिस और महफिल को कबूल फरमाए। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला आखिरी खल्क़िही व आलिही व असहाबिही अजमईन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।